वेलकम इन अवर चैनल मेडिकल एंड नर्सिंग एडुटेरिया। पीडियाट्रिक के बहुत ही इम्पॉर्टेंट टॉपिक रेफ्लेक्सेस ऑफ न्यूबॉर्न, जहाँ से हर एग्ज़ाम में, चाहे स्टेट का लेवल एग्ज़ाम हो चाहे सेंट्रल लेवल एग्ज़ाम हो, हर एग्ज़ाम में यहाँ से क्वेश्चन उठता ही उठता है। इसलिए इस टॉपिक को क्लियर करना बहुत ज़रूरी है। तो मोस्ट इम्पॉर्टेंट रिफ्लेक्सेस के बारे में हम बात करते हैं। तो रिफ्लेक्स होता क्या है, बेसिकली हम इसको समझें। रिफ्लेक्स एक इनवॉलेंट्री रेस्पॉन्स है बेबी का किसी भी स्टिमुलाई के अगेंस्ट। जैसे कि फर्स्ट रिफ्लेक्स है सकिंग रिफ्लेक्स। यहाँ मैंने डाल दिए हैं, आप देख सकते हैं, पैरासूट, एक्सट्रूसन, रूटिंग, सकिंग, एट्सेट्रा एट्सेट्रा। तो फर्स्ट 1 बाय 1 हम लेके चलते हैं। फर्स्ट रिफ्लेक्स है सकिंग रिफ्लेक्स। तो सकिंग रिफ्लेक्स के बारे में जानिए कि जब भी बच्चे को ऑन गिविंग द सकिंग स्टिमुलेशन, बच्चे को सकिंग स्टिमुलेशन हम कैसे देते हैं, फिंगर माउथ के अंदर पुट करेंगे तो बच्चा ऑटोमेटिकली इनवॉलेंट्री उसको सक करना स्टार्ट कर देगा। इस जो रिस्पॉन्स है, इसी रिस्पॉन्स को हम सकिंग रिस्पॉन्स कहते हैं। और ये एपियर बॉम्ब में मीन्स इंट्रायूटेराइन लाइफ में 14 वीक में ही स्टार्ट हो जाता है। और ये डिसअपियर कब होता है, 4 मंथ जब बच्चा अवेकन जागृत अवस्था में होगा तो 4 महीने में ये डिसअपियर हो जाएगा। और सोने में अगर आप प्रयास करोगे इस रिफ्लेक्शन के लिए तो 7 मंथ में सोते हुए बालक को भी ये रिफ्लेक्स चला जाता है। सेकंड रिफ्लेक्स है रूटिंग रिफ्लेक्स। ये रिफ्लेक्स ये भी इंट्रायूटेराइन लाइफ में 34 वीक होते होते आ जाता है। इस रिफ्लेक्स में क्या होता है, हम बेबी के चीक पर फिंगर पुट करेंगे तो बेबी टर्न कर जाएगा अपना उसी साइड जहाँ पे हम फिंगर को चीक पे स्पर्श कर रहे थे, और वहाँ पर रोटेट करके सकिंग स्टार्ट कर देगा। तो ये रूटिंग रिफ्लेक्स है, 34 वीक में आ जाता है और डिसअपियर 3 से 4 महीने के अंदर डिसअपियर हो जाता है। ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, यहाँ से क्वेश्चन पुटअप होता है कि स्पेसिफिक रिस्पॉन्स रिफ्लेक्स कब अपीयर होता है और कब डिसअपियर होता है। नेक्स्ट स्वेलोइंग रिफ्लेक्स। ये रिफ्लेक्स बहुत इंपॉर्टेंट है। स्वेलोइंग रिफ्लेक्स 34 वीक इंट्रायूटेराइन लाइफ में स्टार्ट हो जाता है, अपीयर हो जाता है, और ये कभी डिसअपियर नहीं होता है। ये इस दृष्टि से और महत्वपूर्ण है कि एस्पिरेशन के जितने भी केस होते हैं कि बच्चा एस्पिरेट कर गया, तो वो एस्पिरेट ये क्यों करता है कि जब बच्चा 32 से 34 वीक में डिलीवर कर गया तो उस समय ये रिफ्लेक्स मैच्योर नहीं हो पाता है। तो इमैच्योर रिफ्लेक्शन में अगर बेबी बॉर्न हो गया तो फिर वो एस्पिरेट कर जाएगा और बच्चा निमोनिया में भी जा सकता है। इसलिए ये रिफ्लेक्स को समझना बहुत ज़रूरी है। ये कभी डिसअपियर नहीं होता है और 34 वीक में ये अपीयर हो जाता है। नेक्स्ट हम स्नीजिंग रिफ्लेक्स के बारे में बात करें तो ये रिफ्लेक्स बच्चा जब भी अपर एयरवे में स्टिमुलेट करेगा, किसी भी फॉरेन बॉडी अगर स्टिमुलेशन कर देता है तो उस स्टिमुलाई के अगेंस्ट रिफ्लेक्स आता है। उस रिफ्लेक्स को हम स्नीजिंग रिफ्लेक्स के नाम से जानते हैं, स्नीजिंग रिफ्लेक्स। और वैसे ही जैसे अपर एयरवे में स्टिमुलाई का रिस्पॉन्स दिया स्नीजिंग के थ्रू, ऐसे ही लोअर एयरवे का अगर स्टिमुलेशन लोअर एयरवे में हो रहा है तो वहाँ पर कफिंग रिफ्लेक्स आ जाएगा। एक्सट्रूजन रिफ्लेक्स के बारे में बात करें तो जब बच्चे के टंग पे हम फिंगर पुट करते हैं तो बच्चा आउटवर्ड टंग लाने की कोशिश करता है। व्हेन टंग इज टच्ड और डिप्रेस्ड, बेबी फोर्सिंग इट आउटवर्ड, बेबी अपनी टंग से फोर्स आउट करेगा और ये रिफ्लेक्स 4 मंथ में डिसअपियर हो जाता है। नेक्स्ट रिफ्लेक्स डॉल्साई रिफ्लेक्स। ये एग्ज़ाम में बहुत महत्वपूर्ण है, ये भी महत्वपूर्ण है। स्वेलोइंग रिफ्लेक्स, सकिंग रिफ्लेक्स और मोस्ट इम्पॉर्टेंट है
मोरो रिफ्लेक्स। डॉल्स आई रिफ्लेक्स में क्या होता है, बेबी को हम जब टर्न करते हैं एक साइड, उसकी नेक को आप टर्न करिए तो बच्चा आइस को उस साइड टर्न नहीं कर पाता है जहाँ पर बेबी की नेक को आपने टर्न किया है। और एज हेड ऑफ द बेबी मूव्ड टू वन साइड, eyes are lag behind and do not adjust to new position। न्यू पोजीशन में एडजस्ट नहीं हो पाती है उसकी आइस। ये रिफ्लेक्स डॉल्स आइस, जैसे डॉल की आइस हैं उस प्रकार से, और ये 3 से 4 मंथ में डिसअपियर हो जाता है। ब्लिंकिंग रिफ्लेक्स की बात करें, बहुत महत्वपूर्ण रिफ्लेक्स है ब्लिंकिंग रिफ्लेक्स। इससे ये पता लगा सकते हैं कि बेबीज़ की आइस प्रॉपर वर्क कर रही हैं या नहीं, कहीं ब्लाइंडनेस तो नहीं है। कैसे चेक करेंगे, बच्चे को क्लोजिंग ऑफ द आइड, सडन क्लोजिंग ऑफ लाइट, बच्चे के आप एकदम से लाइट दिखाइए आंखों में तो बच्चा ब्लिंक करता है आंखों को, पलक झपकाना। एक थ्रेड, फौरन थ्रेड करेंगे, एकदम से हाथ को ऐसे पुश करोगे तो बच्चा एकदम से ब्लिंक द आईलिड्स करता है। सडन क्लोजिंग ऑफ द आईलिड्स इन रिस्पॉन्स ऑफ टर्निंग ऑफ हेड, लाउड नॉइस, ब्राइट लाइट और विजुअल थ्रेट्स, इनके अगेंस्ट में बच्चा ब्लिंक करता है। वो अगर ऐसा नहीं होता है, एब्सेंस ऑफ दिस रिफ्लेक्स ऑकर्स ब्लाइंडनेस, समझते हैं कि ये इसको ब्लाइंडनेस हो सकता है। और दूसरा कारण क्या हो सकता है, क्रेनियल नर्व्स का डैमेज होना, जैसे कि क्रेनियल नर्व्स में इंजरी हो रही है, 3rd क्रेनियल नर्व, 5th क्रेनियल नर्व और 7th क्रेनियल नर्व, ऑक्यूलोमोटर, ट्रोक्लियर और फेशियल नर्व्स।